रोगी सुसाइड पॉइंट, चेतावनी भी दी है यहाँ पे, वार्निंग। ये देखो खाई, यहाँ से दोस्तों एक बंदे ने सुसाइड किया था, खत्म ही है बंदे यहाँ से नीचे सोच के ही। ये कौन सा एनएच दिख रहा है बोलो। हम रास्ता भटक चुके हैं और हम वापस जा रहे हैं। नाक कटवाएंगे। हाँ? कैसे बंदे? तो हम ड्यू पी रहे हैं ऐसी ठंडी वादियों में। तो दोस्तों हम पहुंचने वाले हैं पीओ। तो लक्की भाई पूछ रहे हैं आए का रास्ता रोगी जाने का, वो भी आज पहली बार जा रहे हैं। तो देखते हैं कैसा रहता है सफ़र आगे का। मिलते हैं फिर थोड़ी देर बाद। तो हम पहुंच चुके हैं पीओ बाज़ार। तो यहाँ हम ब्रेकफास्ट में रुकेंगे, तो उसके बाद आगे का सफ़र शुरू करेंगे। अभी कहाँ रहे? बोलो इंडिकेटर तो दे दे, बोलो क्यों? इंडिकेटर देखो ना कब दे रहा है, जब मुंह के सामने आ रहा है तब इंडिकेटर दे रहा है। बंदे ऐसे ऐसे बोल रहे वक्त सारा मूड खराब कर दिया। इस हॉस्पिटल की बात कर रहे थे आप? हैं? इस हॉस्पिटल की बात कर रहे थे? आजा आजा भैया आजा, मेरे मुंह में ही आ जाओ। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। सो भाई सामने का पहाड़ ही लगा के। परेशान के टाइम ज्यादा अच्छे फोन। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो हम इस वक्त है रोगी सुसाइड पॉइंट में। आई लव ये और यहाँ अभी कोई नहीं है। पहले यहाँ बहुत लोग थे तो हम यहाँ रुके नहीं। और कुछ कहना चाहेंगे क्योंकि हम लोगों को उस टाइम लोगों की भी शाय वाली फीलिंग नहीं आती ना। हमारे को चाहिए शाय वाली फीलिंग। वहाँ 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 करो सर सर सर, वहाँ देखो। अरे कहना क्या चाहते हो? क्या सर्च करना है वहाँ पे? सर्च क्या है सर, वहाँ देखो कितना डार्क है। यहाँ यहीं से नीचे दिखाओ यार। नहीं। देखो कितना खतरनाक है, वहाँ जाने के लिए मना करे लगी भाई यार। अरे यहाँ बैरियर लगा तो वहाँ से कहाँ से जाएंगे? वहाँ से पता चला हम आखिर नीचे के चले गए। फिर हेलमेट वहाँ कहाँ रखा है? हेलमेट को सामने सामने का नज़ारा अच्छा है, बहुत ही अच्छा। काफी टूरिस्ट आते हैं। वहाँ गांव है यार, ये पत्नी। ये देखो खाई, यहाँ से दोस्तों एक बंदे ने सुसाइड किया था, खत्म ही है बंदे यहाँ से नीचे सोच के ही। ये कौन सा एनएच दिख रहा है बोलो? पुआरी पुआरी एनएच नहीं है। कौन सा एनएच है? तो एनएच है नीचे शायद। चुप करो यार। एनएच है यार। नहीं नहीं, उस साइड तो हम आए नहीं। क्या है ये? कहाँ का रोड है? शॉप पे तो बंद है सारी। अरे वहाँ देखो पहाड़ों में बर्फ। हम काफी हाइट में हैं। अरे देखा जाए वो चोटी चोटी कितना प्यारा लग रहा है उसको। यहाँ से वो देखो ना वो जगह कैसे दिख रही है ना। इस साइड जंगल है, उस साइड फिर भी बर्फ है ऊपर देखो। बर्फ पे देखो वहाँ पे। तो हम ड्यू पी रहे हैं ऐसी ठंडी वादियों में। दो दो एलिमेंट लेके चलेगा। संडे को यहाँ कोई नहीं दिखता क्या? स्कूल जाते ठीक था। हाँ। ये अपना बाइक है और हम पार्टी कर रहे हैं। चुल्लियों में फूल ठीक लगे इस बार है ना। यो रोगी सुसाइड पॉइंट, चेतावनी भी दी है यहाँ पे, वार्निंग। वार्निंग पता है क्या है? क्या है? दिखाओ पत्थर गुट।
वार्निंग किस लिए दोस्तों? वार्निंग इसलिए। चलो पहले चले। पैदल नहीं, वहाँ आगे तक, आगे कहाँ हो गया? बाइक लगाने को था आगे जगह। वो है रॉकी सुसाइड पॉइंट वहाँ के पास। एक बंदे ने वहाँ से सुसाइड किया ना नीचे। किया था? अब देखो ना, बंदा वहाँ से सुसाइड किया, घंटा पत्थरों में जान चले जाए। ठीक ही है। बस बोले तो मेरे भाई को ये चैनल को सब्सक्राइब करे, अपना सपोर्ट दिखाए, ताकि हम कंटेंट अच्छे अगली बार बोले, अगले संडे को हम कहाँ जाए? मोटिवेशन कमेंट जरूर करें अगले संडे को हम कहाँ जाए। और फालतू के बकचोदियाँ ना करे। नहीं हम अगले संडे को आप सब्सक्राइबर बढ़ाने का नया तरीका है, कमेंट करेगा दोस्तों, कमेंट करना अगले संडे आप कहाँ देखना चाहते हैं, आपको जगह दिखाएंगे अगले संडे। संडे राइड कहाँ की देखना चाहते हैं। लकीदा रेसों के साथ।